Good evening, students. So far we have covered up the topic, that is electromagnetic radiation. We have started that waves can behave dual nature of wave, like particle like or wave like. Then we are going to see atomic spectrum. So we have seen first thing, that is electromagnetic radiation. What happens when a electromagnetic radiation behaves like wave? Now the next is, what happens when you can say particles like electromagnetic radiations happens? As we know, phenomena such as diffraction and interference can be explained only on the basis of wave nature of electromagnetic radiation. Now what is diffraction? Diffraction kya hota hai? For example, aapne kabhi observe kiya hoga, jaise water flow kar raha hai, river mein water flow kar raha hai, wahan pe ek stone hoga, ठीक है. अब उस स्टोन की वजह से रिवर का डायरेक्शन क्या हो जाता है, शेप चेंज होने लगता है वाटर का, ठीक है. सो दैट प्रोसेस, अ वेव बेंड्स अराउंड द एजेस ऑफ अ स्मॉल ओपनिंग फॉर्मिंग अ सेमी सर्क्यूलर वेव इज नोन एज डिफ्रैक्शन. उसको हम क्या बोलते हैं, डिफ्रैक्शन. जैसे ये वेव्स है, वेव्स आ रही है, ठीक है. यहाँ पे एक स्टोन रखा था, तो ये वेव्स आई, इस स्टोन से टकराई, तो उसका डायरेक्शन अब ऐसा वेव स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, इट चेंजेस इट डायरेक्शन. सो व्हेन अ वेव बेंड्स अराउंड द एजेस ऑफ अ स्मॉल ओपनिंग फॉर्मिंग अ सेमी सर्क्यूलर वेव्स, दैट इज नोन एज डिफ्रैक्शन. इसको हम क्या बोलते हैं, दिस इज नोन एज डिफ्रैक्शन. सो दिस फिनोमिना इज एक्सप्लेन्ड ऑन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर ऑफ रेज इज ओनली एक्सप्लेन्ड ऑन द बेसिस ऑफ वेव्स. सेम वे interference. Now what is interference? Interference is nothing but two types, that is constructive interference and destructive interference. Constructive interference in the sense, when the two waves add up, दो waves जब add up होंगी एक दूसरे के साथ, जैसे waves generate हो रही है और ये add up हो गई, तो उसकी वजह से add up होके क्या होंगे, waves बढ़ती जाएंगी. So they are known as constructive interference. So electromagnetic radiation can show this type of thing also, this type of nature also. And when it shows constructive interference, waves in this phase produce a bright region. उसकी वजह से क्या होगा, bright region की light generate होगी. And it shows second types of interference, that is destructive. Destructive in the sense, same when the two waves or more than two waves minus each other, cancel out each other. दो वेव एक दूसरे के साथ आती है, एक दूसरे साइड से आ रही है, एक दूसरे साइड से, तो कैंसिल आउट हो जाती है. सो व्हेन द वेव्स, दे आर नोन एज डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस. सो वेव्स आउट ऑफ फेज प्रोड्यूसेस अ डार्क रीजन, बिकॉज ऑफ दिस दे प्रोड्यूसेस अ डार्क रीजन. सो वेव नेचर और क्लासिकल फिजिक्स फेल टू एक्सप्लेन सर्टन पॉइंट्स, दे फेल टू एक्सप्लेन द सर्टन पॉइंट्स, दैट इज द नेचर ऑफ एमिशन ऑफ रेडिएशन फ्रॉम हॉट बॉडीज, दैट इज ऑल्सो नोन एज ब्लैक बॉडी रेडिएशन, कि हाउ हॉट बॉडीज एमिट और एब्जॉर्ब्स द रेडिएशन. ओके, नेक्स्ट द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, इट वॉज अनेबल टू एक्सप्लेन. नेक्स्ट वेरिएशन ऑफ हीट कैपेसिटी ऑफ सॉलिड्स एज अ फंक्शन ऑफ टेम्परेचर, that is according to the Planck's quantum theory, it was unable to explain. Then line spectrum of hydrogen, so this line spectrum of hydrogen is mainly related to the quantum theory that we will study in the last part of the chapter. Okay, so nature of emission of radiation nahi explain kar paya aapka ye wave nature or classical physics. So next, some scientists came forward and they says that waves can electromagnetic radiation can behaves as particle like also. It is not necessary कि it works in a continuous manner. ज़रूरी नहीं है कि waves एक continuous manner में ही move कर रहा है, ठीक है. अब वो कैसे पता चला, so there was certain performance experiment held that lead us to know that wave does not only behave, or sorry, electromagnetic radiation only does not behaves wave like. It has dual nature, that is it can behave like wave also and particle like also. तो wave like के basis पर हमने experiment देख लिया था electromagnetic radiation का, ठीक है. अब हम देखेंगे particle like behave करता है तो कौन से experiments है. So let us see, that is particle nature of electromagnetic radiation, that is black body radiation, photoelectric effect, that will come down the this. Now, what do you mean by a black body radiation? So what is a black body radiation? Black body radiation is a type of electromagnetic radiation within a body in thermodynamically
equilibrium with its environment. Now, what is thermodynamically equilibrium? Equilibrium in the sense when there is no set of changes between the reactant and product. रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में कोई टाइप का चेंजेस टेक प्लेस नहीं हो रहा फर्दर, उसे हम बोलेंगे थर्मोडायनेमिकली इक्विलिब्रियम. सो ब्लैक बॉडी रेडिएशन इज अ टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन विद इन अ बॉडी इन थर्मोडायनेमिकली इक्विलिब्रियम विद इट्स एनवायरमेंट. द रेडिएशन हैज अ स्पेसिफिक स्पेक्ट्रम एंड इंटेंसिटी दैट डिपेंड्स ओनली ऑन द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी. What it is saying, जो radiation होती है उनका एक specific spectrum होता है. What is spectrum? We have seen electromagnetic spectrum. In the increasing and the decreasing, that is vibro वाला हमने देखा था ना, vibro, vibro, violet, indigo, blue, green, red, orange, ठीक है. So इसके basis पर हमने देखा था. Okay. So a black body at a room temperature appears black. As the energy it radiates is in the IR and cannot be precised by the human eye, हम लोग उसको नहीं देख सकते. At higher temperature, black body glows with intensity and low colors that ranges from dull red to brilliantly blue white. So this is type. What is a black body? Actually, what is a black body? Let us see that. As you can see in this picture, this is a red hot iron. अगर आपने iron को कभी solid material है उसको जब heat होते हुए देखा होगा तो आपने क्या observe किया है कि initially it shows you when an iron bar is heated in a furnace. जब हम इस iron bar को heat कर रहे हैं एक furnace पे, then it emits radiation and becomes dull red. And then progressively becomes more and more red as the temperature increases. जैसे जैसे आप temperature increase कर रहे हो वो और red होते जा रहे हैं. When heating is continued, it becomes brighter orange, then yellow, then white, and finally it becomes blue at a very high temperature. It observes, ये होता है. And as we know, red light has the higher wavelength and blue light has the lower wavelength. ठीक है, वो spectrum से आपको पता चलता है. So in terms of wavelength, it means that रेडिएशन एमिटेड goes from higher wavelength to lower wavelength. अगर हमारे टर्म्स जो रेडिएशन के टर्म्स में देखेंगे तो उसमें क्या होता है, एमिशन कहाँ हो रहा है, हायर वेवलेंथ से लोअर वेवलेंथ में हो रहा है. सिंस द लोअर वेवलेंथ दैट इज रेड हैज़ लोअर इंटेंसिटी, मतलब वेवलेंथ ज़्यादा तो इंटेंसिटी कम. वॉट इज इंटेंसिटी? नंबर ऑफ रेज फॉल्स, जितने नंबर्स ऑफ रेज फॉल हो रहे हैं, इंसिडेंट हो रहे हैं, ठीक है. सो इंटेंसिटी है. एंड शॉर्टर वेवलेंथ के पास क्या होती है, हायर इंटेंसिटी होती है, ठीक है. सो दिस मीन्स दैट इफ दिस ट्रेंड्स वर टू कंटिन्यू, अगर यही ट्रेंड कंटिन्यू होता कि वेवलेंथ हायर लोअर उसके हिसाब से, सो दिस ट्रेंड वुड कंटिन्यू, तो इंटेंसिटी क्या होती, बहुत इंडेफिनाइट हो जाती. इंटेंसिटी क्या होती, बहुत बढ़ती ही रहती, वो कभी भी स्टॉप नहीं होती. बट ऐसी कोई चीज़ होती ही नहीं है, ठीक है. बट ऐसा हो नहीं सकता. जब उसको, ये थियोरेटिकल चीज़ थी तो, बट उसको जब प्रैक्टिकली देखा गया तो इट वॉज नॉट पॉसिबल. सो साइंटिस्ट केम फॉरवर्ड एंड दे फाइंड आउट दैट द इंटेंसिटी ऑफ अ ब्लैक बॉडी रेडिएशन डज नॉट शो दिस एक्सेप्टेड बिहेवियर. अकॉर्डिंग टू द थियोरेटिकल क्लासिक थियोरी ये बोलता था कि अगर इंटेंसिटी किसी ऑब्जेक्ट की बढ़ती जा रही, कंटिन्यू होती जाएगी, वुड इंक्रीज इनडिफाइनेंटली एज अ वेवलेंथ बिकम शॉर्टर. वेवलेंथ जितना छोटा छोटा होता जाएगा इंटेंसिटी उतनी बढ़ती जाएगी, मतलब वो कभी स्टॉप ही नहीं हो सकती थी, ऐसी क्लासिकल थियोरी बोलता था. बट साइंटिस्ट केम फॉरवर्ड एंड दे एक्सप्लेन्ड अस अबाउट द ब्लैक बॉडी रेडिएशन डू नॉट शो दिस टाइप ऑफ बिहेवियर. अकॉर्डिंग टू थियोरी, ब्लैक बॉडी रेडिएशन के अकॉर्डिंग वो फिक्स नहीं हुआ. वॉट इज अ ब्लैक बॉडी? वॉट इज इन ब्लैक बॉडी? ठीक है, ये ग्राफ मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ, बट पहले देखो वॉट इज इन ब्लैक बॉडी. An ideal body which emits and absorbs radiation of all wavelengths or frequency is called a black body radiation. Black body क्या बोलते हैं उसको, या फिर black body radiation किसको बोलते हैं? एक ideal body which emits all wavelengths or frequency is called black body radiation. अगर कोई भी object है जो good absorber भी है, जब उस पर कोई भी रेडिएशन फॉल हो रहा है ऑन इट एंड दैट टू ऑल वेवलेंथ, उसको ब्लैक बॉडी कहते हैं, ठीक है. व्हेन एन ऑब्जेक्ट एब्जॉर्ब्स ऑल द रेडिएशन फॉलिंग ऑन इट
एंड दैट टू ऑल वेवलेंथ, कोई भी वेवलेंथ का हो वो उस पर फॉल हो रहा है और उसको क्या कर रहा है, अच्छे से एब्जॉर्ब कर रहा है, उसको हम ब्लैक बॉडी कहते हैं। जब ये बॉडी आपका नॉर्मल या यूनिफॉर्म टेम्परेचर में आती है तो ये बॉडी जो एमिट करता है दैट डिपेंड्स अपॉन फ्रीक्वेंसी एंड इट इज़ डायरेक्टली प्रपोर्शनल टू इट्स इंटेंसिटी। किसके प्रपोर्शनल है? इंटेंसिटी के अकॉर्डिंग। सो अगर देखा जाए आइडियली, अगर हम आइडियली चेक करें तो ऐसे ब्लैक बॉडी जैसी कोई चीज़ पॉसिबल नहीं है, बिकॉज ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो परफेक्टली एमिट करती है और परफेक्टली उसको रेडिएट करती है, ठीक है। सो दिस इज व्हाट वी सी अबाउट ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ओके, अ ब्लैक बॉडी इज नॉट ओनली अ परफेक्ट एब्जॉर्बर ऑफ रेडिएंट एनर्जी बट इट इज़ ऑल्सो परफेक्ट रेडिएटर, ठीक है। ब्लैक बॉडी रेडिएशन हैज़ एवरी वेवलेंथ बट इंटेंसिटी ऑफ डिफरेंट वेवलेंथ्स आर डिफरेंट। एज आई सेड यू, सारे वेवलेंथ्स की लाइट को जो एब्जॉर्ब कर सकता है, जो बॉडी एक आइडियल बॉडी जो सारे वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब कर सकता है अपने अंदर एट ऑल इट्स फ्रीक्वेंसी इज़ नोन एज ब्लैक बॉडी। बट आइडियली अगर देखा जाए तो ब्लैक बॉडी जैसी चीज़ पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमारे पास एक परफेक्ट रेडिएटर और एमिटर नहीं है। अगर किसी भी बॉडी को ब्लैक बॉडी होना है, मतलब इट शुड बी अ वेरी गुड परफेक्ट एब्जॉर्बर एंड अ वेरी गुड परफेक्ट रेडिएटर। इनिशियली ग्रेफाइट को माना गया है, ग्रेफाइट को कहा जा सकता है कि इट इज़ अ गुड एब्जॉर्बर एंड रेडिएटर, ठीक है। अब टेम्परेचर के बेसिस पे अगर ये ग्राफ आप देखोगे, टेम्परेचर के बेसिस पे जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे, एट अ गिवन टेम्परेचर इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन एमिटेड, ये ब्लैक बॉडी का है एग्जाम्पल, ग्राफ में प्लॉट करके बताया गया है, ठीक है। सो क्लासिकल थियोरी के अकॉर्डिंग क्या हो रहा था, अगर इंटेंसिटी बढ़ रही है, ठीक है, हायर द इंटेंसिटी मीन्स दैट दिस ट्रेंड टू कंटिन्यू एंड द वेवलेंथ जितना शॉर्टर शॉर्टर होता जाएगा उतना क्या होगा, उसकी इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। सो वो क्लासिकल थियोरी के अकॉर्डिंग तो इनडेफिनाइट होना चाहिए था, उसका कोई एंड ही नहीं होना चाहिए था, ऐसा कर्व आना चाहिए था एकदम इनडेफिनाइट बढ़ता ही जाएगा। बट जब उसको एक्सपेरिमेंट किया गया प्लैंक्स के अकॉर्डिंग और एक्सपेरिमेंटली प्लॉट किया गया, तो उन्होंने क्या देखा कि एट अ गिवन टेम्परेचर द इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन एमिटेड फ्रॉम अ ब्लैक बॉडी इंक्रीजेज विद द डिक्रीज ऑफ वेवलेंथ। क्या कर रहा है वो, कैसे इंक्रीज हो रहा है, जैसे जैसे उसकी वेवलेंथ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, इस वे में देखना है, जैसे जैसे उसकी वेवलेंथ क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो इंटेंसिटी क्या हो रही है, जैसे जैसे एट अ गिवन टेम्परेचर इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन एमिटेड फ्रॉम ब्लैक बॉडी इंक्रीजेज विद द डिक्रीजेज ऑफ वेवलेंथ, इट रीचेज अ मैक्सिमम वैल्यू एट अ गिवन वेवलेंथ, मैक्सिमम वैल्यू दैट इज दिस अ पीक वैल्यू एट अ मैक्सिमम टेम्परेचर एंड फर्दर द वेवलेंथ अगेन स्टार्ट्स डिक्रीजिंग। वापस क्या होगा, एक टाइम पे वो क्या होगा, बढ़ेगा और एक टाइम पे वो एक परफेक्ट पीक तक पहुँच जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, वापस फॉल बैक हो जाएगा, ठीक है। So therefore the energy of any electromagnetic radiation is proportional to its intensity and it is independent upon its frequency or wavelength. तो एक energy किसी भी body का electromagnetic radiation का is proportional to its intensity और वो frequency और wavelength पर depend नहीं होता। Thus the radiation emitted by a body being heated should have the same color wavelength or frequency throughout, although the intensity of the color might change with the variation in time, ठीक है। So it is clear that from the figure को अगर देखोगे, that at each temperature there is a wavelength at which the intensity of radiation is maximum. Maximum सबका एक एक peak है ना, high peak, इसका एक peak है, इसका एक peak है, इसका एक peak है, ठीक है, उसको हम intensity of maximum radiation बोलते हैं। This maximum shifts to lower wavelength as the temperature is increased, ठीक है। तो दिस इज नोन एज ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ब्लैक बॉडी रेडिएशन के अकॉर्डिंग आपके एग्जाम में सिर्फ डेफिनेशन आता है डायरेक्टली कि डिफाइन ब्लैक बॉडी रेडिएशन, क्योंकि अगर हम इसको पढ़ते जाएंगे तो डेप्थ में बहुत बड़ा है, या आप फिजिक्स में स्टडी करोगे। फॉर केमिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू वी हैव टू ओनली नो व्हाट इज अ ब्लैक बॉडी रेडिएशन डेफिनेशन। एंड आइडियल बॉडी, एक आइडियल बॉडी जो सारे लाइट्स को एब्जॉर्ब करेगी एंड जैसे जैसे रूम टेम्परेचर या फिर नॉर्मल उसका जो यूनिफॉर्म टेम्परेचर होगा, तो जितना उसने रेडिएशन को एमिट किया है उतने को वो क्या करेगी, रिलीज करेगी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, दैट इज़ नोन एज योर आइडियल, यू कैन से अ ब्लैक बॉडी, ठीक है। सो वी आर एबल टू सी ब्लैक बिकॉज इट एब्जॉर्ब्स ऑल द लाइट। ब्लैक कलर को हम क्यों देख सकते हैं, क्योंकि वो एब्जॉर्ब्स कर सकती है सारे लाइट को, और वाइट को हम क्यों देख पाते हैं, बिकॉज इट इज़ अ गुड रिफ्लेक्टर, ठीक है।
So this is known as your black body radiation. So this black body radiation के according हम लोग को प्लैंक्स करके जो साइंटिस्ट थे उन्होंने आके समझाया कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन एक्चुअली इंटेंसिटी के बेसिस पे होती क्या है. सो प्लैंक्स क्वांटम थियोरी ऑफ रेडिएशन देखते हैं. प्लैंक्स ने क्या कहा, मैक्स प्लैंक इन 1909 गेव अ न्यू रेवोल्यूशन थियोरी नोन एज क्वांटम थियोरी ऑफ रेडिएशन. व्हाट इज क्वांटम थियोरी ऑफ रेडिएशन, दैट वी विल सी. ही सेड दैट लाइट एज अ वेव फिनोमिना, एज यू से लाइट इज अ कंटिन्यूस फिनोमिना, बट इट इज़ नॉट. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के अकॉर्डिंग, क्लासिकल थियोरी के अकॉर्डिंग, लाइट इज अ कंटिन्यूस फिनोमिना, बट इट इज़ नॉट. प्लैंक्स ने क्या कहा, मैक्स प्लैंक इन 1903 गेव अ न्यू रेवोल्यूशन थियोरी नोन एज क्वांटम थियोरी ऑफ रेडिएशन. सो द मेन फीचर्स ऑफ द प्लैंक्स क्वांटम थियोरी वॉज दैट ही सेड दैट रेडिएशन इज नॉट, रेडिएशन एनर्जी, रेडिएंट एनर्जी इज नॉट एमिटेड, as you can say, he said that radiant energy is not emitted or absorbed continuously but discontinuously in the form of small packets of energy. What does he try to say, that wave electromagnetic radiation behaves like particle like, ठीक है, वो यहाँ से एनर्जी लेके यहाँ ट्रांसफ़र करता है, यहाँ से एनर्जी लेके यहाँ स्मॉल पैकेट्स के फॉर्म में ट्रांसफ़र करता है, और उस स्मॉल पैकेट्स लाइट इज़ एक्टिंग एज अ स्ट्रीम ऑफ फोटॉन्स, ही सेड दैट विद अ स्मॉल पैकेट्स ऑफ एनर्जी कॉल्ड क्वांटा. And in case of light, the quantum of energy is also known as photon. Light के केस में हम इस quanta of energy जो एक यहाँ से यहाँ transfer हो रही है उसको क्या बोलते हैं, photon. उसको क्या बोलते हैं, photon. ठीक है, with a some sort of amount of energy. Then he said that the amount of energy associated with the quantum of radiation is proportional to the frequency of light. Is energy is directly proportional to frequency of light. और उस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को हटा के उसको एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट मिला, दैट इज ई इज इक्वल टू एच न्यू, वेर एच इज़ नोन एज प्लैंक्स कांस्टेंट. यही चीज़ हमें यहाँ प्लैंक्स क्वांटम थियोरी से चाहिए कि ई इज इक्वल टू एच न्यू. दिस इज इम्पॉर्टेंट इन दिस दिस थियोरी विच ही गेव दैट द अमाउंट ऑफ एनर्जी एसोसिएटेड विद द क्वांटम रेडिएशन इज प्रोपोर्शनल टू द फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट. ओके, ई इज इक्वल टू एच न्यू, वेर एच इज़ योर प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट, गिव इज यूनिवर्सल, इट इज़ नोन एज प्लैंक कॉन्स्टेंट एंड इट्स वैल्यू इज 6.626 × 10⁻³⁴, और जूल्स किलो जूल्स में देखेंगे तो 3.99 × 10⁻³⁴ किलो जूल्स सेकेंड मोल इनवर्स. नाउ दिस रिलेशनशिप वॉज फाउंड टू बी वैलिड फॉर ऑल टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन. ये रिलेशनशिप सारे टाइप के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के लिए पॉसिबल था, वेव के लिए भी था और पार्टिकल लाइक के लिए भी था. ठीक है, नेक्स्ट ही सेड दैट द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी एमिटेड और एब्जॉर्ब्ड बाय अ बॉडी, जितना अमाउंट ऑफ एनर्जी एक बॉडी एब्जॉर्ब कर रही है या फिर उसको एमिट कर रही है विल बी सम होल नंबर मल्टीपल ऑफ फोटॉन्स. जैसे मैं बोल रही हूँ कि राइट, इट इज़ नॉट नेसेसरी कि रेड लाइट, येल्लो लाइट, ब्लू लाइट, सबका जो वे आपका रेडिएशन है जितना अमाउंट ऑफ एनर्जी वो एब्जॉर्ब कर रहा है, कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी रेडिएट हो रहा है ताकि वो आपको आईआर की जगह विजिबल रेंज में फॉलो. सो इट इज़ नॉट नेसेसरी कि इट इज़ सेम. सो ही सेड दैट द टोटल अमाउंट ऑफ एनर्जी एमिटेड और एब्जॉर्ब बाय अ बॉडी विल बी सम होल नंबर मल्टीपल ऑफ क्वांटम, सो दैट इज़ नोन एज एन. उस होल नंबर मल्टीपल को क्या लिया, एन, वेर एन कैन बी एनी होल नंबर इंटीजर 1, 2, 3 एंड सो ऑन. सो न्यू आपको पता है सी बाय लैम्डा है, तो अगर उसके फॉर्म में लिखे तो ये, ठीक है, अगर किसी के कलर्स के अकॉर्डिंग फाइंड करेंगे तो न्यूमेरिकल में ये आ जाएगा. ठीक है, एन की जगह पे आप उसका इंटीजर पुट आउट कर दोगे. नाउ दिस मीन्स दैट अ बॉडी कैन एमिट और एब्जॉर्ब एनर्जी इक्वल टू एच न्यू, 2h न्यू, अगर एन 2 हुआ तो 2h न्यू, अगर 3 हुआ तो 3h न्यू, ठीक है, एंड सो ऑन. बट इट कैन नेवर एब्जॉर्ब ऑन द बेसिस ऑफ डेसिमल और फ्रैक्शन. डेसिमल या फ्रैक्शनल वेव में कभी भी वो इंटीजर पॉसिबल नहीं है. ठीक है, नेक्स्ट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. नेक्स्ट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. दैट व्हाट इज फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट. इन 1887 एच हर्ट्ज परफॉर्म्ड वेरियस इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट. एच हर्ट्ज ने बहुत सारे अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए. ही ऑब्जर्व्ड कि व्हेन अ लाइट ऑफ सर्टेन वेवलेंथ और यू कैन से अ सर्टेन फ्रीक्वेंसी फॉल्स ऑन एन ऑब्जेक्ट
और फॉल्स ऑन अ मेटल सरफेस और स्ट्राइक्स, या फिर आप बोल सकते हैं स्ट्राइक्स ऑन द मेटल सरफेस, इलेक्ट्रॉन्स या फिर इलेक्ट्रिक करंट आर इजेक्टेड फ्रॉम द मेटल. व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, व्हाट हर्ट्ज ट्राइड टू से, कि देयर इज़ अ मेटल सरफेस, एक मेटल सरफेस है, ठीक है, मैं उसमें एक लाइट का सोर्स, और यू कैन से फोटोन, लाइट सोर्स, लाइट इज़ नोन एज फोटोन, इंसिडेंट लाइट इज़ नोन एज फोटोन. सो कुछ फोटोन मैं उस पर ट्रांसफ़र कर रही हूँ. सो व्हाट डज ही सेड, कि मेटल सरफेस में इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होना स्टार्ट करते हैं, इसमें से इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होना स्टार्ट करते हैं. सो दिस फिनोमिना ऑफ इजेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द सर्फेस ऑफ मेटल व्हेन लाइट ऑफ स्विचेबल फ्रीक्वेंसी, ऐसा नहीं है कि आप कोई भी फ्रीक्वेंसी की लाइट किसी भी मेटल सर्फेस पे डालो तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स निकलने लग जाएंगे. जैसे आपके घर पे आयरन की कोई मेटल शीट है, उसमें आप लाइट, टॉर्च की लाइट दोगे तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स एमिट होना स्टार्ट हो जाएंगे. नो, इट इज़ नॉट नेसेसरी. इट्स ओनली पॉसिबल इफ़ दैट मेटल सर्फेस, जो आपका आयरन की प्लेट या मेटल सर्फेस है उसकी, और या फिर जो आप उस पर लाइट इंसिडेंट फॉल करवा रहे हो, उसका फ्रीक्वेंसी उस मेटल सरफेस के अकॉर्डिंग, जितने इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए उतना इंसिडेंट लाइट फॉल होता है उतना ही ज़रूरी है, तब भी निकलेगा, या तो उससे ज़्यादा होगा तब, उससे कम हुआ तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स एमिट नहीं होंगे. सो व्हाट इज़ अ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, लेट अस सी. दैट इज़ द फिनोमिना ऑफ इजेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द सर्फेस ऑफ अ मेटल with the light of suitable frequency strikes on it is called photoelectric effect. Or you can say the emitted electrons are known as photoelectrons. जो electrons उसमें से emit हुए उसको हम क्या बोलते हैं, photoelectrons. I am explaining it on the basis of experiment. So जिसको समझ नहीं आया अच्छे से सुनो. What he tried to say, apparatus आप देख रहे हो, apparatus समझा देती हूँ. What he has seen, this apparatus setup you can see over here. Apparatus setup आप देख सकते हो. सो द apparatus शोइंग द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, द सेल कंसिस्ट ऑफ एन इवेक्यूएटेड चैम्बर विच कंटेन्स टू इलेक्ट्रॉड्स. उसमें क्या है, दो इलेक्ट्रॉड्स रखे, एक विथ कनेक्टेड टू एन एक्सटर्नल सर्किट. सो द मेटल दैट एग्जिबिट द फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इज मेड एट नेगेटिव टर्मिनल. उसको कहाँ पर रखा गया है, नेगेटिव की तरफ. एंड When the light of sufficient light, आप देख सकते हो photon जो उसमें मैं strike करा रही metal surface पे, sufficient energy is striked on the metal surface. So what happens, the electrons are ejected from the surface. ये electrons क्या कर रहे हैं, यहाँ से eject होना start कर रहे हैं. हम अभी एक चीज़ अच्छे से notice करो, मैंने क्या बोला, the metal that exhibits the photoelectric effect is made at negative electrode and a light of sufficiently high energy strikes the metal surface. मतलब इसमें से इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए जितनी परफेक्ट एनर्जी चाहिए उससे ज़्यादा जब उस पर स्ट्राइक करेगी तो ही इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे. अगर जितना मेटल सर्फेस में इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए एनर्जी चाहिए उतनी नहीं प्रोवाइड करो तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स एमिट नहीं होंगे. सो इलेक्ट्रॉन्स आर इजेक्टेड फ्रॉम इट्स सर्फेस एंड मूव टूवर्ड्स अ पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन. एज यू नो इलेक्ट्रॉन्स हैज नेगेटिवली चार्ज, तो किसकी तरफ मूव करेगा, पॉजिटिव की तरफ. एंड मूव टूवर्ड द पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन एंड फ्रॉम द करेंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट. ठीक है, नाउ इट इज मेनली नोटेड इन फ्यू एलिमेंट्स. या प्रोसेस यहाँ पे देख सकते हो ईजिली, लाइट वेव्स आ रही है, इसको मैंने एक पर्टिकुलर जैसे मीटर, इसमें से 1 kJ चाहिए तो मैंने 1 kJ के लाइट इंटेंसिटी पास की तो इतने इलेक्ट्रॉन्स उसमें से इजेक्ट हुए. अब किसी के माइंड में भी ये क्वेश्चन आया कि अगर मैम हमने जितना मेटल सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए एनर्जी चाहिए उससे ज़्यादा अप्लाई कर दी तो वो बाकी बची हुई एनर्जी कहाँ जाएगी, या बाकी बची हुई जो आप फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हो, स्ट्राइक कर रहे हो फोटॉन्स की, वो कहाँ जाएगी. दैट विल बी कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी. वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी में. हम आगे देखते हैं. ठीक है, अब ये याद रखना कि इट मे बी नोटेड दैट ओनली फ्यू मेटल्स सच एज सीशियम, रुबीडियम और पोटेशियम इन विच इलेक्ट्रॉन्स आर लूजली हेल्ड बाय द न्यूक्लियस. नाउ व्हाई द इलेक्ट्रॉन्स आर लूजली हेल्ड इन दिस शोज इफेक्ट व्हेन विजिबल लाइट फॉल्स अपॉन देम. ये कब शो करेगा, जब विजिबल लाइट फॉल होगी उन पे, जो आप देख सकते हो एक्सपेरिमेंटली. जब उसको स्टडी किया गया फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को, ऑब्जर्वेशंस क्या थे, एक्सपेरिमेंटल सेटअप समझ में आया, एक इवैक्यूएटेड चैम्बर है उसमें दो इलेक्ट्रॉड्स रखे हैं, एक में मेटल रखा है, एक में पॉजिटिव डिटेक्टर रखा है.
सो जब एक पर्टिकुलर सुटेबल हाई एनर्जी की लाइट उस मेटल सरफेस में स्ट्राइक करती है तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट स्टार्ट होते हैं और वो इलेक्ट्रॉन्स डिटेक्टर के पास जाते हैं और डिटेक्टर या तो ग्लो करना स्टार्ट करेगा तो उसकी वजह से आपको पता चलेगा कि इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होना स्टार्ट हो गए, मतलब हाँ यू हैव गिवन सम सॉर्ट ऑफ एनर्जी, परफेक्ट एनर्जी. सो द इलेक्ट्रॉन्स आर इजेक्टेड फ्रॉम द मेटल सर्फेस एज सून एज द बीम ऑफ लाइट स्ट्राइक्स द सर्फेस. अगर आपने सफिशियंट अमाउंट ऑफ एनर्जी उस पर डाली तो तुरंत उसमें से इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होना स्टार्ट करेंगे. देर इज़ नो टाइम लैग बिटवीन द स्ट्राइकिंग ऑफ लाइट बीम एंड द इजेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द मेटल सर्फेस. इफ यू आर प्रोवाइडिंग द सुटेबल एनर्जी इट विल नॉट टेक टाइम, वो तुरंत होना स्टार्ट करेगा. ऐसा नहीं कि अभी फॉल किया तो 10 मिनट बाद इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे. नो, जितना मेटल सर्फेस में से निकालने के लिए इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, जितना उसका पर्टिकुलर एनर्जी है, उतनी अगर आप उसमें डालोगे तो तुरंत इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होना स्टार्ट करेंगे. फॉर ईच मेटल सर्टन मिनिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट इज नीडेड टू इजेक्ट द इलेक्ट्रॉन्स. एज आई सेड यू कि हर एक मेटल सर्फेस के लिए एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट चाहिए तो ही इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होंगे. ऐसा नहीं कि उसकी इतनी, अगर 10 वोल्ट उसकी मिनिमम है, आप 5 वोल्ट उसमें प्रोवाइड कर रहे हो तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स निकलना स्टार्ट होंगे. दैट इज नॉट पॉसिबल. एंड दैट मिनिमम एनर्जी इज नोन एज थ्रेशहोल्ड फ्रीक्वेंसी एंड इट इज़ डिफरेंट फॉर डिफरेंट मेटल्स. सारे मेटल्स के लिए सेम फ्रीक्वेंसी नहीं होगी. एंड दिस थ्रेशहोल्ड फ्रीक्वेंसी इज ऑल्सो नोन एज वर्क फंक्शन. उसको और भी क्या बोला जाता है, वर्क फंक्शन. ठीक है. नाउ द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द एनर्जी ऑफ द इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन एंड इट इज इनडिपेंडेंट अपॉन इट्स इंटेंसिटी. ठीक है, क्या बोल रहा है कि ये इक्वेशन के अकॉर्डिंग मैं समझाऊंगी. जो हम लोग को प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी के एक्सप्लेनेशन ऑफ फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट यूजिंग प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग हमें पता चलता है. ठीक है, व्हाट डज ही सेड. इसने हम लोग को बोला E इज इक्वल टू एच न्यू, बोला E इज इक्वल टू एच न्यू. ठीक है, सो क्या बोल रही हूँ मैं, एक पर्टिकुलर एनर्जी चाहिए इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए मेटल सरफेस में. टू रिमूव द इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द मेटल सरफेस देयर इज अ पर्टिकुलर एनर्जी रिक्वायर्ड. दैट एनर्जी आई एम टेकिंग एज ई. सो द एनर्जी एमिटेड बाय अ फोटोन एच न्यू, सो विच इज इक्वल टू, आपको एक पर्टिकुलर एनर्जी प्रोवाइड करनी तो ही सर्फेस में से इलेक्ट्रॉन निकलेगा. दैट टू बी कंसिडर्ड एज ई नॉट. प्लस आई एम सेइंग अगर आप एक्स्ट्रा एनर्जी प्रोवाइड करते हो तो वो किस में कन्वर्ट होती है, काइनेटिक एनर्जी. So what does this third equation says, that the kinetic energy of ejected electrons is directly proportional to frequency. इसके directly proportional है कि अगर ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा. ठीक है, ये कम हो रहा है तो ये भी कम होगा. वो intensity पे depend नहीं करेगी कि मैंने कितने incident rays उस पर डाले. वो intensity पे depend नहीं करेगी कि मैंने 10 rays डाले तो 10 time kinetic energy बढ़ेगी. No. इट प्योरली डिपेंड्स अपॉन फ्रीक्वेंसी कि कितने वो ऑसिलेट होके कितना वो पीरियड्स में कन्वर्ट हो रहा है, कितना वेव्स कवर अप हो रहा है. ठीक है, उस पर डिपेंड करेगी. सो ई हम लोग को पता है, इसको अगर इक्वेशन टर्म्स में अगर देखा जाए तो यू नो ये वाला इक्वेशन मिला, ई इज इक्वल टू ई नॉट प्लस काइनेटिक एनर्जी, प्लैंक्स क्वांटम ने बोला. ठीक है, सो ई क्या है, ई इज इक्वल टू एच न्यू. E नॉट मतलब h न्यू नॉट ले सकती हूँ, विच इज नोन एज थ्रेशहोल्ड फ्रीक्वेंसी मिनिमम प्लस काइनेटिक एनर्जी. सो दिस इक्वेशन इज योर फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन. वॉट इज दिस नोन एज, फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन. नाउ काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है ना, मास इंटू वेलोसिटी स्क्वायर. तो आप काइनेटिक एनर्जी के ये भी सब्सटीट्यूट करते हो और h न्यू नॉट की जगह कभी कभी w नॉट भी ला सकते हो, बिकॉज एज आई सेड यू थ्रेशहोल्ड फ्रीक्वेंसी इज ऑल्सो नोन एज वर्क फंक्शन. I hope this is clear. Next, the number of electrons ejected. उसने क्या बोला कि number of electrons ejected from the surface, ejected per second from the metal surface depends upon the intensity or brightness of incident radiation but does not depends upon frequency. कितने electrons, kinetic energy किस पर depend कर रहा है, frequency, वो intensity पर depend नहीं करता. ठीक है, बट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उसमें से इजेक्ट होंगे पर सेकेंड में, वो उसके इंसिडेंट लाइट पे फॉल कर रहा है. कि अगर एक पड़ रहा है तो मतलब वहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हुआ, दो इंसिडेंट रे पड़ रहे हैं मतलब दो, ऐसे उस पर डिपेंड करता है. ठीक है, hmm.
सो न्यूमेरिकल रिलेटेड टू दिस कॉन्सेप्ट, आई होप दिस इज क्लियर टू यू। मैं एक और बार आपको ये अच्छे से समझाती हूँ, ये वाला काइनेटिक एनर्जी वाला आई होप ये क्लियर होगा व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, कि अगर मुझे मिनिमम वर्क फंक्शन, एक मिनिमम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी एक मेटल सर्फेस ली है, उसके लिए 10 चाहिए, मिनिमम उसका 10 होना चाहिए, तो मेरे जो फोटॉन्स उस पर इंसिडेंट रे फॉल हो रहे हैं फ्रीक्वेंसी के साथ, दैट इज़ आइदर शुड बी इक्वल टू 10 और ग्रेटर देन 10, ठीक है। सो बिकॉज वी नो नंबर ऑफ इंसिडेंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ फोटॉन्स, ओके, सो न्यू शुड बी ग्रेटर देन दिस। सो एज आई एम सेइंग कि मैंने 10 डाला, तो 10 के सामने तो 10 पूरा कंज्यूम हो गया, प्लस काइनेटिक एनर्जी क्या हो गई, 0। बट अगर मैंने 12 फ्रीक्वेंसी डाली, तो 12 के सामने मुझे कितनी चाहिए इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए, 10। 12 के सामने मुझे कितने चाहिए, 10 मिनिमम उसके अंदर, तो 10 कंज्यूम हो गया, 10 इलेक्ट्रॉन्स उसमें से निकल गए, बची किस में कन्वर्ट हो गई, बची एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में, बची फ्रीक्वेंसी किस में कन्वर्ट हो गई, काइनेटिक एनर्जी में, ठीक है। सो लेट अस सी न्यूमेरिकल्स रिलेटेड टू दिस कॉन्सेप्ट, आई होप दिस कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू यू। Calculate the energy of photon of light having frequency of 3.0 into 10 to the power 15 second inverse. Planck's constant is given to you. Planck's constant याद रखना 6.63 into 10 to the power minus 34 joules per second. Now, the energy of the photon is given. ठीक है, अगर आप देखोगे तो if you see energy, फोटोन हैव लाइट हैव फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू मीन्स एनर्जी, ई इज इक्वल टू एच न्यू, ठीक है। तो आपको क्या दिया है, न्यू दिया है 3 × 10⁴, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट आपको पता है, तो क्या आप एनर्जी फाइंड कर सकते हो डायरेक्ट इक्वेशन से, ई इज इक्वल टू 6.63 × 10⁻³⁴ इंटू 3 × 10⁻⁵ सेकेंड इनवर्स। समझ में आया ये वाला, ठीक है, सिंपल न्यूमेरिकल्स, वेरी सिंपल, बस कॉन्सेप्ट समझो। अब यहाँ पे देखो, 100 watt बल्ब्स एमिट्स इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लाइट ऑफ वेवलेंथ 400 nm। कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड बाय द बल्ब। यहाँ पे हम लोग को जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है उसका डेफिनेशन और उसका एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन एग्जाम से पूछा जाता है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन का ओनली डेफिनेशन, नथिंग एल्स, देन उसके अकॉर्डिंग न्यूमेरिकल तो कुछ भी नहीं है। ब्लैक बॉडी रेडिएशन का, ब्लैक बॉडी रेडिएशंस क्या होते हैं वो आपको क्लियर्ड है, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी, प्लैंक्स क्वांटम की थ्योरी के अकॉर्डिंग हमको एच मिला, दैट इज़ यू 6.636 इंटू और यू कैन से 6.62 × 10⁻³⁴ जूल्स पर सेकेंड विच इज़ रिक्वायर्ड फॉर द न्यूमेरिकल पर्पज। और हम लोग को प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी के फोटो इलेक्ट्रिक थियोरी के अकॉर्डिंग एक फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन मिली कि E इज इक्वल टू E नॉट प्लस एच न्यू, वेर E इज योर एनर्जी और यू कैन से द फ्रीक्वेंसी, एच न्यू प्लस दिस इज योर E नॉट इज योर मिनिमम एनर्जी और यू कैन से वर्क फंक्शन प्लस काइनेटिक एनर्जी अगर कुछ एक्स्ट्रा होगा। सो कैलकुलेट वेवलेंथ आपको दिया है, यहाँ पे पावर दिया हुआ है, ठीक है, और यू कैन से द एनर्जी एमिटेड इज गिवन टू यू। कैलकुलेट द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड बाय द बल्ब, सो पे अटेंशन ओवर हियर, एनर्जी एमिटेड बाय द बल्ब इज 100 watt, उसको जूल्स पर सेकेंड में कन्वर्ट कर दो। नाउ एनर्जी ऑफ वन फोटॉन क्या होता है, ई इंटू एच न्यू, सो आप यहाँ से क्या निकाल सकते हो, आप ई फाइंड कर सकते हो क्योंकि आपको लैम्डा गिवन है, लैम्डा को मैंने मीटर में कन्वर्ट किया है, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट होता है और सी इज द स्पीड ऑफ लाइट, क्योंकि मेरे पास न्यू नहीं है, पर न्यू का फॉर्मूला क्या होता है, सी बाय लैम्डा, आपने प्रीवियस वीडियो लेक्चर में देखा है। तो हम लोग को ई एनर्जी मिल गई, बट हमको क्या कैलकुलेट करना है, द नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड। सो न्यूमेरिकल का, ये न्यूमेरिकल के लिए फॉर्मूला नोट कर देना कि नंबर ऑफ फोटॉन्स, अगर कभी आगे भी कहीं पूछे तो नंबर ऑफ फोटॉन्स इज इक्वल टू एनर्जी एमिटेड, कितना एनर्जी एमिट किया है, अपॉन एनर्जी ऑफ वन फोटॉन, अपॉन एनर्जी ऑफ वन फोटॉन उसके इक्वल होता है हमेशा, ठीक है। ये फॉर्मूला है, नंबर ऑफ फोटॉन्स इज इक्वल टू एनर्जी एमिटेड अपॉन एनर्जी ऑफ वन फोटॉन, दिस इज द न्यूमेरिकल। सो नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड क्या होगा, एनर्जी एमिटेड, एनर्जी एमिटेड पावर के फॉर्म में आपको ऑलरेडी दिया है 100 watt, 100 जूल्स में कन्वर्ट किया तो जूल्स पर सेकेंड है, सिंपल वॉट का यूनिट।
और आपको एनर्जी ऑफ वन फोटोन इजीली मिल गया है यहाँ से कैलकुलेट करके, दैट इज़ 4.96, डिवाइड करोगे तो आपको एनर्जी नंबर ऑफ फोटॉन्स मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम वे, कैलकुलेट द एनर्जी ऑफ वन मोल ऑफ फोटॉन्स ऑफ रेडिएशन हुज फ्रीक्वेंसी इज 5। फ्रीक्वेंसी गिवन है, एनर्जी आपको कैलकुलेट करना है ऑफ वन मोल ऑफ फोटॉन। सो एनर्जी ऑफ वन फोटॉन क्या होता है, ई इंटू एच न्यू, तो वहाँ से फाइंड करोगे तो एनर्जी ऑफ वन मोल है तो मोल का मोल में कन्वर्ट करने के लिए डायरेक्ट क्या होगा, सिक्स, जो एनर्जी आपको मिलेगी उसको मल्टीप्लाई कर दो 6.022 × 10²³ डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। समझ में आया, यहाँ पे एनर्जी पूछी थी, नंबर ऑफ फोटॉन्स नहीं। सो आपको आंसर ये मिलेगा। नाउ नेक्स्ट, हाउ मेनी फोटॉन्स, अब यहाँ पे नंबर ऑफ फोटॉन्स पूछा है। नंबर ऑफ फोटॉन्स क्या होता है, एनर्जी एमिटेड अपॉन एनर्जी ऑफ वन फोटॉन। सो लाइट विथ अ वेवलेंथ ऑफ 400 पिकोमीटर, पिकोमीटर में दिया है, मीटर में कन्वर्ट करके फाइंड करो। सो आर नेसेसरी टू प्रोवाइड 1 जूल, 1 जूल मतलब एनर्जी आपको कितना एमिट हुआ है वो दिया है, तो 1 जूल इज नथिंग, 1 जूल इज गिवन डायरेक्टली, तो उसको अगर पावर में दिया, वॉट में दिया होता तो उसको जूल में कन्वर्ट करते ऑफ एनर्जी। सो वेवलेंथ क्या है, वेवलेंथ ऑफ लाइट इज इक्वल टू लैम्डा इज इक्वल टू 4000 पिकोमीटर। सो कन्वर्ट करोगे तो आपको ये मिलेगा। सो एनर्जी ऑफ वन फोटॉन क्या होगा, ई इंटू एच न्यू, न्यू नहीं गिवन है तो सी बाय लैम्डा, क्योंकि लैम्डा गिवन है, सब्स्टिट्यूट करो तो आपको एनर्जी मिली, ठीक है। अब नंबर ऑफ फोटॉन्स प्रोवाइडेड बाय 1 जूल ऑफ एनर्जी क्या होगा, फोटॉन्स का नंबर ऑफ फोटॉन्स कैसे फाइंड करेंगे, एनर्जी एमिटेड, एनर्जी एमिटेड 1 जूल दिया था, एनर्जी ऑफ वन फोटॉन हमने फाइंड किया, सो आंसर इज दिस। सो आई होप दिस टॉपिक इज क्लियर टू यू। नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ क्वांटम थियोरी, इसके बेसिस पे जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बेसिस पे जो क्वांटम ने और एक्सप्लेन किया था वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम ड्यूल बिहेवियर पूरा कंप्लीट हो जाएगा हमारा, ठीक है। ड्यूल बिहेवियर ऑलमोस्ट यहाँ तक कंप्लीट हो गया, बट आइंस्टाइन ने फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के अकॉर्डिंग क्या ग्राफ्स दिए थे उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे, और हम एटॉमिक स्पेक्ट्रा स्टार्ट करेंगे। थैंक यू।